महिलाओं में ऐसा बहुत होता है। न जाने कितने मुद्दे होते हैं घर परिवार संसार के, बोलेंगी नहीं। मैं विशेषकर थोड़ा छोटे शहरों की और ग्रामीण परिवेश की महिलाओं की बात कर रहा हूं। उनमें भी वो ज्यादातर जो कमाती नहीं है, वो बोलेंगी नहीं। एक दिन तुम्हारे साथ भी कुछ करा जा रहा था, तुमने उस दिन कुछ बोल दिया होता तो वो ना हुआ होता जो हुआ, और जिसके लिए अब रोज पछताती हो। तो फिर कहेंगी हमारे बोलने से क्या होगा, हम तो अबला हैं, हमारी आवाज में दम नहीं है। मैं उनसे कह रहा हूं तुम बोलो, बोलने से ही दम आएगा। तुम कह रही हो आवाज में दम नहीं है इसलिए नहीं बोल रहे। नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं होता है। तुम सोच रही हो दम पहले आता है आवाज बाद में आती है, गलत बात। आवाज पहले आती है, दम बाद में आता है। जो बोलता है वो बोल करके दम विकसित करता है, बैठे बिठाए दम थोड़े ही आ जाएगा।